अब मैंने ये जगह ही क्यों सिलेक्ट की, लाइक देयर वाज अ मिलियन अदर ऑप्शंस, लाइक आई कुड हैव वेंट टू यूएस, कनाडा, यूके, लाइक आई कुड हैव वेंट टू न्यूजीलैंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो ये देखो इसमें क्या है ना कि मैंने लिया था साइंस, ठीक है, मेरे को करना था एविएशन में कुछ, एरोस्पेस में कुछ, एवियोनिक्स की स्टडीज़ का। तो इसका है ना मेरे पास 3 ऑप्शन था, ठीक है, जर्मनी, नीदरलैंड्स और स्लोवाकिया। जर्मनी है जर्मन लैंग्वेज, ठीक है। अब मेरे को देखो जर्मन लैंग्वेज आती नहीं है, ना ही कि मेरे को सीखनी थी, बिकॉज इट वाज अ लिटिल टू डिफिकल्ट कंपेयर टू द अदर 2 कंट्रीज, ठीक है। नीदरलैंड्स अगेन जर्मन लैंग्वेज आपको चाहिए, प्लस अगर आपको इंग्लिश में करना है तो आपको ऑलमोस्ट 32,000 यूएस पर एनम की फीस थी मेरे कोर्स के लिए, एटलीस्ट जो कोर्स मैंने जो यूनिवर्सिटी में मैंने देखा था, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट आई हैड ओनली वन ऑप्शन लेफ्ट, ठीक है, स्लोवाकिया, जिसमें इंग्लिश में भी स्टडी कर सकती, एंड ऑल्सो फीस भी सबसे कम है, अबाउट 3,200 यूएस पर एनम। सो दैट्स one amazing thing, so kudos to the country.